हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। सो बच्चों, आज के इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे ABCD और स्केच कलर्स नेम। तो आइए बच्चों, हम लोग पहले जानते हैं स्केच कलर्स नेम। लाइट पिंक कलर, स्काई ब्लू कलर, पर्पल कलर, पिंक कलर, ऑनियन कलर, डार्क ग्रीन कलर, येलो कलर, ऑरेंज कलर, सी ग्रीन कलर, ब्राउन कलर, लाइट ग्रीन कलर, और ये है सिल्वर कलर। तो आइए बच्चों, हम लोग ABCD में कलर्स को फिल करते हैं। पहले क्या आता है? पहले आता है A। तो A में हम लोग करेंगे येलो कलर। A फॉर होता है एंट। एंट मीन्स होती है चींटी। A के बाद आता है B, और ये है ब्राउन कलर। B फॉर होता है बॉल। बॉल मीन्स होती है गेंद। B के बाद आता है C, और ये है पिंक कलर। C फॉर होता है कप। कप मीन्स होता है प्याला। C के बाद आता है D, और ये है डार्क ग्रीन कलर। D फॉर होता है डोर। डोर मीन्स होता है दरवाजा। D के बाद आता है E, और ये है ऑनियन कलर। E फॉर होता है इग। इग मीन्स होता है अंडा। E के बाद आता है F, और ये है लाइट ग्रीन कलर। F फॉर होता है फॉक्स। फॉक्स मीन्स होती है लोमड़ी। F के बाद आता है G, और ये है पर्पल कलर। G फॉर होता है गोट। गोट मीन्स होती है बकरी। G के बाद आता है H। क्या आता है? G के बाद आता है H, और ये है स्काई ब्लू कलर। H फॉर होता है हेन। हेन मीन्स होती है मुर्गी। H के बाद आता है I, और ये है सिल्वर कलर। I फॉर होता है आइसक्रीम। I के बाद आता है J, और ये है ऑरेंज कलर। J फॉर होता है जोकर। J के बाद आता है K, और ये है लाइट पिंक कलर। K फॉर होता है किंग। किंग मीन्स होता है राजा। K के बाद आता है L, और ये है सी ग्रीन कलर। L फॉर होता है लेमन। लेमन मीन्स होता है नींबू। L के बाद आता है M, और ये है येलो कलर। M मीन्स होता है मून। मून मीन्स होता है चंद्रमा। M के बाद आता है N, और ये है ब्राउन कलर। N मीन्स होता है नोज। नोज मीन्स होती है नाक। तो बच्चों, आप लोग भी ऐसे ही पढ़िए और आगे बढ़िए। ओके बच्चों, बाय बाय, थैंक यू।